أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام احباب سے گزارش کی جاتی ہے کہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم علیہ. آئیے سب سے پہلے نعت پاک کے ایک مطلع اور ایک دو شعر سماعت فرما لیں. کہ گلشن مدینہ کی ڈالیاں مہکتی ہے گلشن مدینہ کی ڈالیاں مہکتی ہے اس میں رنگنے والی سب تتلیاں مہکتی ہے گلشن مدینہ کی ڈالیاں مہکتی ہے اس میں رنگنے والی سب تتلیاں مہکتی ہے گلشن مدینہ کی ڈالیاں مہکتی ہے اور 1400 برس پہلے رکھے تھے قدم آقا 1400 برس پہلے رکھے تھے قدم آقا اب بھی کوہ مارا کی چوٹیاں مہکتی ہے اب بھی کوہ مارا کی چوٹیاں مہکتی ہے گلشن مدینہ کی ڈالیاں مہکتی ہے عاشقوں چلو طیبہ ہم بھی چل کے دیکھیں گے عاشقوں چلو طیبہ ہم بھی چل کے دیکھیں گے سنتے ہیں مدینے کی بدلیاں مہکتی ہے سنتے ہیں مدینے کی بدلیاں مہکتی ہے گلشن مدینہ کی تتلیاں مہکتی ہے
گلشن مدینہ کی ڈالیاں مہکتی ہے اس میں رنگنے والی سب تتلیاں مہکتی ہے اس میں رنگنے والی سب تتلیاں مہکتی ہے گلشن مدینہ کی ڈالیاں مہکتی ہے. آئیے اس کے بعد نعت پاک کے اور ایک چند اشعار سماعت فرما لیں. کہ ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی, شفاعت رسول کی ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی, شفاعت رسول کی ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی جو بھی کرے گا دل سے اطاعت رسول کی, اطاعت رسول کی جو بھی کرے گا دل سے اطاعت رسول کی, اطاعت رسول کی ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی, شفاعت رسول کی. اور دوزخ کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے, جلا پائے گی اسے دوزخ کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے جس دل میں بس گئی ہے محبت رسول کی, محبت رسول کی جس دل میں بس گئی ہے محبت رسول کی, محبت رسول کی دوزخ کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے جس دل میں بس گئی ہے محبت رسول کی, محبت رسول کی جس دل میں بس گئی ہے محبت رسول کی, محبت رسول کی جو بھی کرے گا دل سے اطاعت رسول کی, اطاعت رسول کی ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی, شفاعت رسول کی. اور تا عمر اپنی آنکھ نہ کھولوں گا پھر کبھی, کھولوں گا پھر کبھی تا عمر اپنی آنکھ نہ کھولوں گا پھر کبھی ہو جائے خواب میں جو زیارت رسول کی, زیارت رسول کی ہو جائے خواب میں جو زیارت رسول کی, زیارت رسول کی ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی, شفاعت رسول کی جو بھی کرے گا دل سے اطاعت رسول کی, اطاعت رسول کی. اور دوزخ کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے, جلا پائے گی اسے دوزخ کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے جس
जिस दिल में बस गई है मोहब्बत रसूल की, मोहब्बत रसूल की, जिस दिल में बस गई है मोहब्बत रसूल की, मोहब्बत रसूल की, होगी नसीब उसको शफात रसूल की, शफात रसूल की। और ये आरज़ू है देखूं मदीने की रौनकें, मदीने की रौनकें, ये आरज़ू है देखूं मदीने की रौनकें, हो मुझ गुलाम पर भी इनायत रसूल की, इनायत रसूल की, हो मुझ गुलाम पर भी इनायत रसूल की, इनायत रसूल की, होगी नसीब उसको शफात रसूल की, शफात रसूल की, होगी नसीब उसको शफात रसूल की, शफात रसूल की, होगी नसीब उसको शफात रसूल की, शफात रसूल की। आइए और भी दो चार चार नाते पाक के समाज फरमा लें। आओ आखा से आशिकी कर ले, आओ आखा से आशिकी कर ले, उनकी मिदहत में शायरी कर ले, आओ आखा से आशिकी कर ले, उनकी मिदहत में शायरी कर ले, आओ आखा से आशिकी कर ले, और पढ़ के कुरान मोमिनो आओ, पढ़ के कुरान मोमिनो आओ, अपने अरे आओ आखा से आशिकी कर ले, आओ आखा से आशिकी कर ले, अच्छे किरदार की हो हाजत नेक बंदो दोस्ती कर ले, नेक बंदों से दोस्ती कर ले, और देख कर हम भी गुंबद खजरा, देख कर हम भी गुंबद खजरा, दूर तिश्नगी कर ले, दूर आँखों की तिश्नगी कर ले, आओ आखा से आशिकी कर ले, उनकी मिदहत में शायरी कर ले, आओ आखा से
आशिकी कर ले आओ आखा से आशिकी कर ले। आइए और बिनाते पाक के शार समाप्त फरमा लें कि रहमतों की ठंडक है इस कदर मदीने में, रहमतों की ठंडक है इस कदर मदीने में, रहमतों की ठंडक है इस कदर मदीने में, शाम जैसी लगती है दोपहर मदीने में, शाम जैसी लगती है दोपहर मदीने में, रहमतों की ठंडक है इस कदर मदीने में, शाम जैसी लगती है दोपहर मदीने में। और उनको हमको उनकी गलियों में भी अदब से चलना है, हमको उनकी गलियों में भी अदब से चलना है, राह गुजर भी होती है मोतबर मदीने में, राह गुजर भी होती है मोतबर मदीने में, रहमतों की ठंडक है इस कदर मदीने में। और हम गुनाहगारों को और कौन पूछेगा, हम गुनाहगारों को और कौन पूछेगा कि हम गुनाहगारों को और कौन पूछेगा, आइए चले जाए उनके दर मदीने में, आइए चले जाए उनके दर मदीने में, रहमतों की ठंडक है इस कदर मदीने में। और रहमतों की हर जानिब इसलिए है बरसाते, रहमतों की हर जानिब इसलिए है बरसाते, रहमतें दो आलम है जलवागर मदीने में, रहमतें दो आलम है जलवागर मदीने में, रहमतों की ठंडक है इस कदर मदीने में, शाम जैसी लगती है दोपहर मदीने में।
मिदहत नबी की करता है खुद रहबे जुलजलाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। रोशन है रंग दिल से भी आला हुजूर का, चेहरा हो जैसे चांद हो बदली में नूर का। रहमत की काली काली घटाओं की तरह बाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। मिदहत नबी की करता है खुद रब जुलजलाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। और पेवंद है लिबास पे ऐसे सजे हुए, जैसे किसी दरख्त में फल हो पके हुए। पेवंद है लिबास पे ऐसे सजे हुए, जैसे किसी दरख्त में फल हो पके हुए। पेवंद है लिबास पे ऐसे सजे हुए, जैसे किसी दरख्त में पल हो पके हुए। अर्शे बरी ने चूमे है नालैन का ये हाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। मिदहत नबी की करता है खुद रब जुलजलाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। टूटी हुई चटाई से मसनद सजा लिया, तकिया न था तो हाथ को तकिया बना लिया। टूटी हुई चटाई से मसनद सजा लिया, तकिया न था तो हाथ को तकिया बना लिया। बिस्तर में है भरी हुई पेड़ों की सूखी छाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। बिस्तर में है भरी हुई पेड़ों की सूखी छाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। सिद्दीक यार गार है, फारूक है वजीर, उस्मान रफीक है तो अली दोस्त बेनजीर। सिद्दीक यार गार है, फारूक है वजीर, उस्मान रफीक है तो अली दोस्त बेनजीर। खातून खुल्द बेटी तो हसनैन उनके लाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। मिदहत नबी की करता है खुद रब जुलजलाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। मेराज का सफर भी जमाने में ताक है, राकेट नहीं है उनकी सवारी बुराक है। मेराज का सफर भी जमाने में ताक है, राकेट नहीं है उनकी सवारी बुराक है। जिसके चलाने वाले हैं जिब्रील बाकमाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। मिदहत नबी की करता है खुद रब जुलजलाल, उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। उनका कोई जवाब ना उनकी कोई मिसाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम मुअज्जज़ बुज़ुर्गों और दोस्तों, और पर्दे में बैठी हुई मेरी माँ और बहनों, आज का हमारा जमा होना हम सब जानते हैं कि आज का हमारा जो जलसा सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम ख़वातीन इस्लाम के नाम इस मुबारक महफिल के अंदर आज हम शरीक हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आखा के ग़ुलामों के लिए इससे बड़ी सआदत की बात क्या होगी।
कि ग़ुलामों के सामने आका का तस्किरा हो, उनके जमाल का तस्किरा हो, उनकी अख़लाक़ हसना का तस्किरा हो। इसीलिए किसी ने कहा था कि जहाँ ज़िक्र रसूल पाक होता है वहाँ बैठकर सांस लेना भी सवाब होता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद की मोहब्बत ही दीन हक़ी शर्त अव्वल है। अगर इसी में हो कुछ खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। मेरी माँ और बहनों, हकीकत तो ये है कि आज हमें जो पाकीज़ा ज़िंदगी मिली और हमारे जिस्म पर जो बुरख़े की ओढ़नियाँ नज़र आ रही है, अल्लाह ताला ने हमें ईमानी और ये पाकीज़गी की ज़िंदगी अता फरमाई नबी की ग़ुलामी की बरकत से, उनकी निस्बत की बरकत से। वो ना आते तो फिर हमें ये पाकीज़ा ज़िंदगी ना मिलती, ना ये ईमान की दौलत मिलती। अल्लाह के नबी आने से पहले ख़वातीन को यानी बच्चियों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था। अल्लाह के नबी जब दुनिया में तशरीफ़ लाए तो औरत के हर मुकाम को मुक़द्दस करके बताया। औरत अगर माँ है तो उसके कदमों के नीचे जन्नत है, औरत अगर बेटी है तो घर के लिए रहमत है, औरत अगर बहू है तो घर की इज़्ज़त है, औरत बीवी है तो शोहर के ईमान की तकमील का ज़रिया है। हर रिश्ते के अंदर अल्लाह के नबी ने औरत के मुकाम को बुलंद फरमाया। तो गोया आज उसी एक अहम उनवान के तहत आज का प्रोग्राम रखा गया। और ये ईमानी ज़िंदगी, ये रूहानी ज़िंदगी, ये पाकीज़ा ज़िंदगी अल्लाह ताला उन्हीं उनकी ग़ुलामी की सदक़े में अल्लाह ने हमको अता फ़रमाया। और ऐसी महफ़िलों की हम क़दर करें। अल्लाह ताला जब कभी ऐसा मिल बैठने का मौका दे तो इसकी क़दर करने की ज़रूरत है। क्या पता कल को हम हो या महफ़िलें ना हो, महफ़िल तो हो मगर हम ना हो, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। अल्लाह वालों की सोहबतें और ऐसी महफ़िलें बहुत कम जो है ना हमें आज के ज़माने में मिलने को मिलती है। इंटरनेट फ़ोन का ज़माना है, सब लोग इसी को सब कुछ समझ के अपनी आखिरत को बर्बाद करने पे लगे हुए हैं। ऐसे माहौल में मदरसे वालों ने फ़िक्र की कि अपने इलाके में सीरतुल नबी का एक जलसा रखा जाए। और हकीकत में भी यही है, अल्लाह के नबी के एहसानात को याद किया जाए, उनकी सीरत का ज़िक्र किया जाए, ताकि हमारी ज़िंदगी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक, हुजूर की सीरत हमारी ज़िंदगी में आए। वरना हमारी क्या हैसियत, ये नाज़ ये अंदाज हमारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, हम निकम्मों को गले कौन लगाता सरकार अगर आप हमारे नहीं होते। तो बहरहाल जो है ना, हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के उनवान से यहाँ जमा हुए हैं। मैं तमाम ख़वातीन से गुजारिश करता हूँ कि वो इत्मीनान से बैठे हुए तशरीफ़ रखें और खामोशी का माहौल बनाए रखें। और ऐसी दीनी मजलिसों में जब बैठें तो अपने आप को मोहताज बना के बैठें, दीन के तलबगार बन के बैठें और यहाँ से कुछ हासिल करके लेके जाने की नीयत से बैठें। अब बाज़ लोग यहाँ पे आई हैं औरतें कि हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं, चलो जाएंगे सुनेंगे। बाज़ ख़वातीन आई हैं कि चलो बाजी ने बुलाया, हम चले जाएंगे। अब यहाँ आने के बाद सबसे पहले अपनी नीयतों को दुरुस्त करें कि यहाँ जो कुछ सुनेंगे इंशाल्लाह हम अमल करेंगे और अपनी ज़िंदगी में उसको लाने की कोशिश करेंगे। और जब ये नीयत होगी तो इंशाल्लाह हमारे इज्तिमा का बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। हमारे दरमियान में शहर हैदराबाद और शहर तेलंगाना आंध्र प्रदेश की एक बहुत ही मकबूल और मारूफ शख्सियत उस्तादुल असातिदा हज़रत मौलाना मुफ्ती तजम्मुल हुसैन साहब दामत बरकातहुम तशरीफ़ फरमा है। हज़रत बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहते हैं और मल्लापल्ली के पास एक मस्जिद है, मस्जिद हुसैनी। अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ा तबका हज़रत से जो है ना वहाँ फैज़ियाब होता है। दारुलूम हैदराबाद के हज़रत जो है उस्ताद हदीस हैं। हज़रत के जब बयान सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा एक दर्द, एक कुड़न, एक गम की कैफियत हज़रत की आवाज़ में होती है। गोया दिल से निकलती है आवाज़ और दिल में उतर जाती है, पर नहीं ताकत परवाज़ मगर रखती है, दिल से जो बात निकलती है वो असर रखती है। ये चीज़ आप हजरत के बयान में महसूस करेंगे। अल्लाह ताला ने हजरत को ज़ाहिर व बातिनी हर तरीक़े की नेमतों से अल्लाह ने मालामाल फरमाया। बहुत कीमती वक्त हजरत ने हमको अता फरमाया। इससे पहले कि मैं बहुत ज़्यादा और तमहीदी कलिमात को आगे बढ़ाऊँ, चूँकि हजरत का वक्त हमारे लिए कीमती है, हम तो बारहा आते जाते रहते हैं और सुनते रहते हैं। हजरत को सुनने के लिए हम सब जमा हुए हैं, ख़वातीन भी और हमारे मर्द हजरात भी यहाँ मौजूद हैं। मैं बिला किसी ताकीर के इन अशार के साथ मैं हजरत को दावत देता हूँ कि हम में कुछ जो लोग हम में कुछ ऐसे कलंदर भी रहा करते हैं,
हम में कुछ ऐसे कलंदर भी रहा करते हैं, हाथ में कुछ भी नहीं फिर भी दिया करते हैं। जो लोग पैकर ईमान हुआ करते हैं, वो सादगी में भी सुल्तान हुआ करते हैं। ऐ अल्लाह हमको ऐसे खाक नशीनों से मिला दे जो मोहम्मद की निगाहों में रहा करते हैं। मैं इन अशार के साथ में हज़रत वाला को दावत देता हूँ कि हज़रत वाला अपने खिताब से हम सबको महजूज़ फरमाएं। वलआक़िबतु लिलमुत्तकीन والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين बुज़ुर्गान मोहतरम व बरादरान इस्लाम व ख़वातीन दीन, आज का एक अहम तरीन इजलास सीरत नबवी का पैगाम ख़वातीन के नाम के उन्वान से मुनाकिद किया गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, आप अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा, आपके खसाइल हमीदा सारी ही इंसानियत के लिए हुज्जत है। और अल्लाह पाक ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़वातीन उम्महातुल मोमिनीन को ये नमूना और आइडियल बनाया। क़ुरान मजीद में जहां अल्लाह के नबी को उस्वा हसना का उन्वान दिया, ऐसे ही ख़वातीन के बारे में भी कहा गया, या निसा अन नबी लस्तुन्ना का अहद मिनन निसा, ऐ नबी की औरतों तुम आम औरतों की तरह नहीं है, तुम तो नबी की बीवियां हैं, जैसे मेरे महबूब नमूना हैं तुम बहैसियते बीवियां और उम्महातुल मोमिनीन की हैसियत से तुम भी नमूना हो। और ये गौर करना चाहिए, ख़वातीन हमारी ज़िंदगी में जो चीज़ें आखिरत में ख़बर में काम आने वाली हैं वही चीज़ें हैं जो असल मकसद है और वही हमारा बुनियादी मतमहे नज़र है। इसी के लिए हमको दुनिया में भेजा गया। ये बात अच्छी तरह जहन में रख लीजिए, एक है ज़रिया और वसीला, दूसरा है मकसूद। दुनिया मकसूद नहीं है, दुनिया ज़रिया है। आखिरत और आखिरत की ज़िंदगी और वो भी जन्नत हमारे लिए मकसूद है।
और यह दुनिया के जितने काम काज हैं, खा घरों में शौहरों की खिदमत करना हो, बच्चों की परवरिश करना हो, बड़ों के लिए खिलाना और पिलाने का इंतज़ाम और उनकी खिदमत करना हो, घर की औरत अगर है तो सारे जो है घर के नशेब और फराज को समझकर काम करना हो, ये सब ज़राए हैं, मकासिद नहीं हैं। और इसीलिए अल्लाह पाक ज़राए के बारे में सवाल नहीं करेंगे। खबर में जो असल सवाल होगा वो सवाल जानते हैं क्या सवाल होने वाला है, उन सब का सवाल नहीं होगा जिसकी पीछे हम भाग रहे हैं, और सवाल उसका होगा जिसकी तरफ हमारी तवज्जो नहीं। और सीरत के पैगाम यही आप हजरात को देने के लिए यहाँ बुलाया गया है कि हम समझें दुनिया में क्यों आए हैं, आने का मकसद क्या है। मकसद की तरफ आप तवज्जो दीजिए। हमारे दुनिया में आने का मकसद हम अल्लाह की ऐसी बंदगी करें कि अल्लाह भी हमसे राज़ी हो, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्महातुल मोमिनीन बनात ताहिरात के वो उस्वा हसना को अपनाएं जो हमारे लिए कब्र की मंजिल में कामयाबी का ज़रिया। तो एक है रब को राज़ी करना, दूसरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपनाना, और तीसरे दीन पर और दीन के जुमला अहकाम पर चलना। इसके लिए हमको दुनिया में भेजा गया। खबर में सवाल किसका होगा? सवाल ये नहीं होगा जैसे हम आपस में एक दूसरे से पूछते हैं। फरिश्ते ये नहीं पूछेंगे मस्मू की बताओ अम्मा तुम्हारा क्या नाम है, मस्मू अभी की आपके वालिद का नाम क्या है, मिन अई कबीलती की तुम्हारा कौन सा कबीला है, अंति मुतज़व्वजतुन अमला तुम्हारी शादी हुई थी या शादी नहीं हुई थी, अगर शादी हुई थी तो ज़िंदगी खुशहाल से गुजरी या बदहाली के साथ गुजरी, कम औलाद की कितने बच्चे थे तुम्हारे, कितनों की तुमने शादियां की और कितनों की तुमने शादियां नहीं की, जहाँ रहते थे वो कौन सा इलाका है, मकान जाती था या किराए का था, शौहर कमाते थे या कमाते न थे, कमाई पूरी होती थी या पूरी ना होती थी, ये सवाल होगा। आज जो सारी मेहनत भागदौड़ हमारी इन्हीं चीज़ों की तरफ, सुबह शाम बस दुनियावी में इतने मशगूल हैं, इतने मशगूल हैं, ना अपने रब को याद करने की फ़िक्र है, ना हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़वाज मुतहरात बनात ताहिरात की सीरत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी ढालने की फ़िक्र है, और दीन की कोई फ़िक्र नहीं है, बस दुनिया की फ़िक्रों में हम घुले जा रहे हैं। याद रखना चाहिए, और अच्छी तरह याद रखना, एक है हमारा ज़ाहिर जिस्म और एक है अंदरूनी रूह, और दोनों की ग़िज़ा अल्लाह ने मुकर्रर फरमाई। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने अजीब बात इरशाद फरमाई, इंसान अज़ली नहीं है लेकिन अबदी ज़रूर है। एक दफ़ा जब अल्लाह ने इंसान को पैदा कर दिया, उसकी रूह की तख्लीक कर दी, उसकी रूह वजूद में आई, तो अब ये मरने वाली नहीं है, सिर्फ आलम बदलते चले जाएंगे। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले हमारा जिस्म और जुस्सा चूंटी था, चूंटी हमारी असल जो है सवारी थी, फिर वो सवार हमारी रूह थी। तो दो चीज़ें अलग अलग हैं जिसको अच्छी तरह समझने की ज़रूरत है। एक ज़ाहिर जिस्म है, दूसरे अंदरूनी रूह है। ज़ाहिर जिस्म की मिसाल सवारी की है और अंदरून में रहने वाली रूह की मिसाल सवार की है। सवारी बदलती है, सवार नहीं बदलता।
अहदे अलस में अल्लाह ने जब हम सब से अहदो पैमान लिया था, वहाँ हमारी सवारी चूंटी थी और उसमें सवार रूह थी। अल्लाह ने पूछा, अलस्तु बि रब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? कालू बला, क्यों नहीं, आप ही हमारे रब, आप ही परवरदिगार हमारे रब हैं। अल्लाह ने क्या फरमाया, अंतकुलु यौमल क़ियामा इन्ना कुन्ना अन हाज़ा गाफिलीन। कहीं ये ना कहना कि अल्लाह में यह दो पैमान जो लिया गया था हमें पता ही नहीं, हम इससे गाफिल थे। ऐसा नहीं कहना, हम इसलिए तुमसे जो है यह दो पैमान ले रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने अपनी रबूबियत का वो पालनहार है, वह हमारी सारी ज़रूरतों की तकमील करने वाला है। कामिल ईमान और यकीन है, हमने अल्लाह की बारगाह अहद व पैमान इस हाल में बांधा है कि वहाँ रूह सवार की हैसियत से हम थे, सवारी हमारी चूंटी थी। जब दुनिया में हम आए तो जब 4 महीने तक सवारी तैयार हुई अंदर, तो फिर वहाँ से वो रूह माँ के जो है पेट में और बच्चे के अंदर उतर आई, तो तब सवार बाद में तशरीफ़ लाए। और इंसान दुनिया में जो कुछ भी है रूह की वजह से वो चल रहा है, फिर रहा है, देख रहा है, खा रहा है, पी रहा है। जब मौत आती है सवार निकल जाता है, सवारी रह जाती। अब ये सवारी बस टूटने फूटने वाली है, जिसको कब्र के मरहले में डाला जाएगा। तो आप गौर करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया में हमको भेजा है तो खाने पीने, रहन सहन, मकान, दुकान, ये सारे तकाजे ज़ाहिरी जिस्म सवारी के है जो काम आने वाली नहीं, और रूह की ग़िज़ा है, और वो रूह की ग़िज़ा अबदुल आबाद है, हमेशा काम आने वाली। इसीलिए आप गौर करें, अल्लाह पाक ने सबसे पहले नमाज़ें फ़र्ज फरमाई थी तो 50 नमाज़ें फ़र्ज थीं। क्यों? रूह इतनी ताकतवर है तो उसको भी ताकतवर ग़िज़ा चाहिए। तो अगरचे के 5 नमाज़ें बाद में हुई हैं, लेकिन आप सुन्नतों को, नफिलों को, वाजिब को सब मिलाएंगे तो सुबह से शाम तक तकरीबन वही 50 नमाज़ें होंगे। ये अगर आप रूह को ग़िज़ा देंगे तो आपका दिल और दिमाग सुकून में रहेगा, तमानीनत में रहेगा, आदमी टेंशनों से महफूज रहेगा, परेशानियों से महफूज रहेगा। आज कितने भाई और बहनें शिकायत करते हैं, मौल साहब दिल धड़क रहा, हाथ पैर कपकपी हो रही, बेचैनी है, बेकरारी है, जो है सुकून से नींद नहीं है, टेंशन पर टेंशन है। ये ख्याल कर रहे हैं कौन करा रहे हैं, कौन जो है हमारे दुश्मन बने हैं, ज़रा आप बताइए। ये सब याद रखो रूह को ग़िज़ा ना देने की अलामतें हैं। अल्लाह की याद ना होने की वजह से अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, आगाह हो जाओ, अल्लाह की याद में दिलों को चैन मिलता है, अल्लाह की इबादत में चैन आएगा, नमाज के पढ़ने में चैन है, ज़िक्र के करने में चैन और सुकून है, जी क़ुरान पाक की तिलावत करने में चैन और सुकून है, ज़िक्र व अज़कार करने में चैन और सुकून है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ने में चैन और सुकून, रहमत, राहत, बरकत, दोनों जहानों की सआदत है। हाँ, इसकी बड़ी कमी है आज हमारे अंदरून में। इसलिए ख़वातीन, ये बहुत ज़रूरी है कि हम रूह की ग़िज़ा की फ़िक्र करें। सारे अंबिया किराम अलैहिस्सलाम जो दुनिया में अल्लाह ने भेजा, रूह के तकाज़ों को पूरा करने, रूहानियत की ग़िज़ा की तरबियत के लिए हज़रात अंबिया को भेजा। और याद रखना,
रूहानी जो रिश्ता है अल्लाह उसके रसूल का रिश्ता बड़ा गहरा है। दुनिया में भी, मरने के बाद कब्र में भी। आप देखे होंगे जैसे ही बच्चा पैदा होता है सबसे पहले उसके कान में अजान छुड़वाई जाती। अभी माँ ने लाड़ नहीं किया होगा, बाप ने प्यार से उठाया नहीं होगा, दादा दादी नाना नानी ने लाड़ और प्यार उससे नहीं किया होगा। सबसे ज़्यादा मोहब्बत और प्यार अल्लाह उसके रसूल का अजान के ज़रिए, कानों के ज़रिए से बच्चे के दिल में उतारा जाता। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। क्या ज़रूरत है वहाँ अजान देने की? क्या नमाज सभी पढ़ी जाएगी? यहाँ ये भी सबक है कि तुम्हारा आधा काम हो गया कि अजान हो गई, बस अब तुम जूं ही मरोगे तुम्हारी नमाज जनाजा। एक बहुत बड़ा पैगाम अजान के ज़रिए से हम सब के कानों में छुड़वाया गया, यह सबक दिया गया है। अल्लाह की बंदी, दुनिया में हर ताकत अपने आप को बड़ा समझने का दावा करेगी, पर याद रखना किसी को बड़ा मत समझ, सबसे बड़े अल्लाह हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, ए बंदी मैं गवाही देता हूँ इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, उसी की बंदगी करना। घर के काम काज बाद में, पहले अल्लाह की बंदगी। घर का पकाना खाना सब बाद में, सबसे पहले अल्लाह की बंदगी करना। अजान में सबक दिया गया हमको। अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ इस बात की कि देखो एक ही हस्ती है जो हमारे लिए नमूना है, जो हमारे लिए आइडियल है, जो हमारे लिए रहनुमा और रहबर हैं, उनकी ज़िंदगी है और उनके घराने की ज़िंदगी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, उम्मे सलमा है, हज़रत ज़ैनब हैं, हज़रत हफ्सा हैं, और इसी तरह हज़रत खुदैजा, ये सारे के सारे उम्महातुल मोमिनीन हमारे लिए नमूना और आइडियल। उन्हीं को फॉलो करना, उन्हीं की ज़िंदगी को सामने रखकर अपनी ज़िंदगी को संवारना, उन्हीं की ज़िंदगी के आईने को देखकर हम अपने आप को दुरुस्त करने की फ़िक्र करना, यह अजान में पैगाम दिया जा रहा है। और यह भी पैगाम दिया गया कि हय्या अलस्सला, देखो आओ नमाज की तरफ, नमाज की तरफ आओ। यह बंदगी का सबसे पहला हुक्म है, नमाज, नमाज। हय्या अलल फलाह, तुम कामयाबी चाहते हो दुनिया और आखिरत की, कामयाबी नमाज में। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फजर के वक्त में ख़ास एक अल कलिमा गूंज मस्जिदों से जो है आवाज़ लगाई जाती है, महल्ले में वो कलिमा गूंजता है, अस्सलातु खैरु मिनन नौम। ऐ मर्दो, ऐ औरतो, ऐ बड़ो, ऐ जो है जवानों, सब सुनो, नमाज नींद से ज़्यादा बेहतर है। हमेशा हमेशा तो ख़बर में सोना है, ये वक्त मेहनत का है, उठो अपनी सुस्ती ख़त्म करो, नमाज की पाबंदी करो। अजान के ज़रिए से अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत हमारे दिलों में उतारी गई। और मरने के बाद याद रखो, कोई रिश्ता कब्र में काम आने वाला नहीं है, अल्लाह का रिश्ता और अल्लाह के रसूल का रिश्ता और दीन का रिश्ता ही वहाँ काम आने वाला। इसलिए सबसे पहले सवाल होगा, मन रब्बुक, बताओ तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा पालनहार कौन है। अगर हमने अपने रब को याद किया होगा नमाज़ों के ज़रिए, रब को याद किया होगा ज़कात और रोज़े और हज करने के ज़रिए, हमने अपने रब को याद किया होगा उसको सुबह शाम ज़िक्र करने के ज़रिए, रब को याद किया होगा उसका कलाम पढ़कर अपनी ज़िंदगी को बदलने के ज़रिए, तो फिर बंदा और अल्लाह की बंदी जवाब देगी, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है।
और ख़ास तौर पर अल्लाह के नबी का रिश्ता किस क़दर मज़बूत है, ख़वातीन को अच्छी तरह जान लेना चाहिए। दरमियान के सारे हिजाबात हटाकर सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे अनवर दिखाकर पूछा जाएगा, मा तकूलु फी हाज़र रजुल, इनके बारे में जानते हो ये कौन शख्सियत है, ये कैसी जो है शख्सियत है। अल्लाहु अकबर, बड़ी खुश नसीबी की बात है कि मोमिन को खबर में नबी का चेहरा दिखाया जाता है। अल्लाह के नबी की सुन्नतों पर हम चले होंगे, खाने पीने की सुन्नतों का लिहाज किया होगा, सोते वक़्त सोने की सुन्नतों का लिहाज किया होगा, बिस्तर से उठने के वक्त की सुन्नतें क्या हैं उसका लिहाज किया होगा, नमाज पढ़ते वक़्त सरकार की कैसी प्यारी सुन्नत थी नमाज की उसको अपनाया होगा, और घर में पर्दे के और पर्दे के साथ रहने में उम्महातुल मोमिनीन का किरदार रहा है कि कैसे वो पर्दा करती थीं, गैरों के सामने आने से कैसा परहेज करती थीं, अजनबियों से बातचीत करने से कैसे परहेज करती थीं, अपने लिबास को कैसे ज़ेबतन ऐसा करती थीं कि जिस्म का कोई हिस्सा दिखाई ना दे। ऐसे तमाम नबी की बताई हुई सुन्नतों पर हम चलेंगे तो तब कहेंगे हादा नबी मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरे नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मा दीनु का, बताओ तुम्हारा दीन क्या है। ज़ाहिर बात है इस्लाम पर, इस्लाम की बातों पर, इस्लाम के अहकाम पर हम चले होंगे तो वहाँ कहेंगे दीनी अल इस्लाम, हमारा दीन इस्लाम है। मालूम यह हुआ अल्लाह उसके रसूल की जो रिश्तेदारी है वह सबसे गहरी रिश्तेदारी है। ख़बर में कोई काम नहीं आएगा, बीवी के लिए शौहर काम नहीं आएगा, शौहर के लिए ना बीवी काम आएगी, माँ बाप हैं तो औलाद काम नहीं आएगी, औलाद है तो माँ बाप उसके लिए काम नहीं आएंगे। तो ये सब छोड़ कर हमको जाना है, तो इसलिए ज़रूरत है इस बात की कि हम हमारी अपनी ज़िंदगियों में नबी की सीरत को अपनाने का, अजवाज मुतहरात के तौर और तरीक़ को अपनाने का अहतमाम करें। यही चीज़ें हमारे लिए काम आने वाली, और अल्लाह तबारक व ताला ने दुनिया में इसी के लिए हमको भेजा है। इसलिए ख़वातीन ख़ास तौर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म भी है, पैगंबर अलैहिस्सलाम की बड़ी सुन्नत भी है, दुनिया से जाते हुए वसीयत भी है। वो ये है कि अस्सलाह अस्सलाह अस्सलाह, नमाज की पाबंदी करो, नमाज की पाबंदी करो, नमाज की पाबंदी करो। पैगंबर अलैहिस्सलाम का रिश्ता नमाज से बहुत गहरा जुड़ा हुआ है। ख़वातीन ये चाहती हो अल्लाह से रिश्तेदारी, नबी से रिश्तेदारी, दीन से रिश्तेदारी मज़बूत हो तो सबसे पहले नमाज को मज़बूती से पकड़ो। आम तौर पर हमारी बाज़ बहनें ऐसी हालत में होती हैं महीने के चंद दिन जिसमें नमाज पढ़ना नहीं होता, और उस छुट्टी के वजह से पढ़ने के दिनों में भी सुस्ती करने लगती। नबी की सीरत को मज़बूती से थामने में हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ा अच्छा नुस्खा बताया, घर में इस नुस्खे को अपनाओ। कोई भी औरत हो, कोई भी नौजवान बच्ची हो, यह कहना ही नहीं है मुझे नमाज़ पढ़ना नहीं। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने यह बात लिखी है, नमाज ना भी पढ़ना हो तो वज़ू करो, वज़ू करके तस्बीह लेकर थोड़ी देर अल्लाह का ज़िक्र कर किया करो, इसकी वजह से नमाज मज़बूती के साथ तुम्हारी ज़िंदगी से जुड़ जाएगी। और याद रखें ख़वातीन,
माँ बच्चे की तरबियत गाह है और तरबियत का पहला मदरसा है, बच्चे की तरबियत का पहला मरहला है। अजान हो रही है, अगर अम्मी नमाज नहीं पढ़ती तो बच्चा यही सोचेगा कि अजान बेकार दी जाती है, अजान का कोई मतलब नहीं। अगर वही माँ उठती है, वजू करती है, मुसल्ला बिछा कर थोड़ी देर क्यों ना हो नमाज ना भी पढ़ना हो तो मेरी बहनों जिक्र मत छोड़ो। घर की बड़ी औरतें भी, घर की जो है बहुएं भी, घर की बेटियां भी अगर नमाज वजू है जिक्र करने की आदत डालेंगी तो इंशाल्लाह इसकी ऐसी बरकत होगी कि बच्चों को भी एक तरबियत मिलेगी। अजान के बाद अल्लाह का हुक्म पूरा करना है और अल्लाह को याद करना है। इसलिए आज इस सीरत के पैगाम में औरतें सबसे ज़्यादा नमाज़ों में कोताही करती हैं, उस कोताही से बचने का तरीक़ा ये है कि नमाज ना भी पढ़ना हो वज़ू करके ज़िक्र करो। ज़िक्र करना मना नहीं है, मना नमाज पढ़ना मना है, क़ुरान मजीद का वो छूना मना है, क़ुरान मजीद खोल कर देख कर पढ़ना मना है, लेकिन अल्लाह का ज़िक्र करना मना नहीं। कलमे तैयबा का ज़िक्र कर सकती हैं, अस्तग़फ़ार पढ़ सकती हैं, दुरूद शरीफ पढ़ सकती हैं, अल्लाह की हम्द व सना बयान कर सकती हैं, ये मना नहीं है। इसलिए ज़िक्र की आदत डालें। और ये क्यों कह रहा हूँ मैं, यह इसलिए कह रहा हूँ कि आम तौर पर उन ख़वातीन पर बहुत जल्द जो है जिन्नात और शैतान के असरात होते हैं जो अल्लाह को याद नहीं करते। मेरे उस्ताद मोहतरम शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मुफ्ती सईद अहमद साहब पालनपुरी रहिमहुल्लाह ने एक मौके पर फरमाया कि औरतों पर शैतानी जिन्नाती असरात क्यों होते हैं जानते हो? एक तो फरमाया वो अव्वलन बेपर्दा रहती हैं, दूसरा फरमाया नापाकी की हालत में रहती हैं फिर भी अल्लाह का जिक्र नहीं करती, इसकी वजह से जल्द मुतासिर हो जाती। आज बहुत से घरानों में बच्चियों पे असरात हो रहे हैं, कई बच्चियां असरात में मुब्तला हो गए, उनकी ज़िंदगियां बर्बाद हो गई, निकाह तक नहीं हो पा रहे, उनकी माँ बाप पर बोझ बनी हुई। ख़वातीन इसकी तरफ तरबियत का नुक्ते नज़र से नमाज़ों की पाबंदी करो। और याद रखना, जो बहन नमाज की पाबंदी करती है वो हुजूर के आँखों को ठंडक पहुँचाती है, वो अगर नमाज नहीं पढ़ती अल्लाह के नबी को तकलीफ़ पहुँचाती। क्या फरमाया अल्लाह के नबी ने, अस्सलातु कुर्रतु आईनी, नमाज मेरी आँखों की ठंडक है। जो अल्लाह की बंदी नमाज पढ़ती है वो नबी के आँखों को ठंडक पहुँचाती है। नमाज वो है कि जिसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गहरा ताल्लुक पैदा होता है। नमाज में सलाम भी है और नमाज में दुरूद भी है। सलाम भी वो सलाम है जो अल्लाह ने अपने महबूब को जब आप पहुँचे हैं मेराज में, हत्ता कि आप अर्शे मुअल्ला तक पहुँचे हैं, वहाँ अल्लाह पाक ने जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम अर्ज किया, ऐसा प्यारा सलाम नमाज में। अत्तहियात पढ़ते हैं हम, हर दो रकात पर अत्तहियात है कि नहीं? التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته اے نبی سلام ہو تم پر اور اللہ کی رحمتیں ہوں اور اللہ کی برکتیں ہوں। ज़ाहिर बात है ये सलाम वाजिब सलाम है, क्योंकि अत्तहियात पढ़ना वाजिब है तो उसके साथ साथ सरकार पर सलाम पढ़ना भी वाजिब है। बाज़े लोग
नमाज पढ़ने वालों को समझते हैं हुजूर से ताल्लुक़ नहीं। याद रखो, सब नमाजी जितना होता है उसका सबसे ज़्यादा ताल्लुक़ नबी से होता है। आप फ़र्ज दो रकात फजर पढ़ रहे हैं, उसमें भी अत्तहियात है, सलाम मौजूद है। नफिल पढ़ रहे हों, वाजिब पढ़ रहे हों, हर दो रकात पर अत्तहियात है, सलाम भी है। और फिर अत्तहियात के बाद दुरूद इब्राहिम है, ये बात तय है। दुरूदों में सबसे अफजल दुरूद दुरूद इब्राहिम है, अफजल सलाम है और अफजल दुरूद है। मालूम यह हुआ, नमाज दुरूद और सलाम का नाम है। नमाज किसका नाम है? दुरूद और सलाम का नाम। क्या प्यारा दुरूद है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहिम। ऐ अल्लाह दुरूद नाजिल फरमाइए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसा दुरूद जैसे कि आपने इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर और उनकी आल पर भेजा है। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद। ऐ अल्लाह बरकत नाजिल फरमाइए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर, कमा बारकत अला इब्राहिम व अला आली इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। जैसे कि आपने बरकत नाजिल फरमाई इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर और उनकी आल पर, बेशक आप ही काबिल तारीफ हैं, आप ही बुज़ुर्ग हैं। मालूम यह हुआ, नमाज आप पढ़ेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक का सबब बनेगा। और साफ बता दूँ मेरी बहनों, बहुत से परेशान हैं, बच्चियों की शादियाँ वक्त पर नहीं हो रही, मर्द के कारोबार सही नहीं चल रहे, बच्चों को बाहर भेजने की कोशिश हो रही पर नाकाम हो रही है जी, घर बनाने के लिए कोशिश हो रही, असबाब मुहैया नहीं है, ज़मीन ख़रीदारी का मरहला हुआ है लेकिन रजिस्ट्री नहीं हो रही, परेशान है। याद रखो, ये परेशानी के सारे इलाज का हल अल्लाह ने नमाज़ों में रखा है, ख़ास तौर पर फजर की नमाज़। फजर की नमाज का वो अजीम वक्त है जिसमें अल्लाह की तरफ से रोज़ी रोटी तकसीम होती है, रिस्क बटता है। रिस्क का मतलब सिर्फ खाना पीना नहीं, रिस्क का माना अल्लाह की हर नेमत, खा वो खाने की नेमत हो, खा वो कपड़े की नेमत हो, खा वो मकान की नेमत हो, खा वो जो है शौहर की बेहतरीन तिजारत की नेमत हो, खा बच्चों की रोज़ी रोटी की नेमत हो, घर में बच्ची की शादी भी एक अल्लाह की वो नेमत है जिसको रिस्क कहा जाता है। और याद रखना, फजर के वक़्त रिस्क तकसीम होता है। जो फजर की नमाज के लिए उठने वाले मर्द होंगे, उठने वाली औरतें होंगी, उठने वाले बच्चे होंगे, उन सब को रिस्क मिलता है। जो फजर को नहीं उठेगा वो रिस्क से महरूम हो जाता है, हाँ रिस्क से महरूम हो जाता। अब कामा नहीं भर रहे तो परेशान होती हैं ख़वातीन, अब फिर अपने ईमान को भी बर्बाद करने, पैसा भी बर्बाद करने, वक्त बर्बाद करने आमिलों की चक्कर काटती हैं। ये कहती हैं कि साहब पता नहीं कौन दुश्मन है, हसद कौन मेरे पीछे कर रहे हैं, हमारे काम ही नहीं बन रहे, मौल साहब ज़रा देखो हमारी किस्मत क्या है। मौल साहब की किस्मत नहीं मालूम, मौल साहब की किस्मत क्या है वो तुम्हारी किस्मत बताएंगे। याद रखो, सब गैब की चीज़ें जानने वाले अल्लाह हैं, अल्लाह के अलावा कोई जानने वाला नहीं है। अल्लाह के नबी ने साफ फरमाया, हर मुसलमान का जो करतूत है उसका अपना अमल है, कोई दूसरा नहीं है। कितना प्यारा इरशाद है,
अस्सलातु हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया नौमुस सुबहति यमनउर रिज़्क़ा, सुबह सवेरे सोते रहना रिस्क के दरवाज़ों को बंद कर देगा। तुम्हारा सुबह सवेरे सोते पड़े रहना बिस्तरों पर यमनउर रिज़्क़ा रिस्क के सारे दरवाज़ों को बंद कर दे। मालूम यह हुआ हमारा अमल खुद हमारे साथ लगा हुआ है, हमारा नमाज ना पढ़ना खुद बड़ा करतूत है। इसलिए ख़वातीन आज ये तय करके उठें इंशाअल्लाह नबी की वो सीरत जिसमें हुजूर ने आखिर ज़माने तक नसीहत करते हुए दुनिया से चले गए आपके आखिरी जुमले क्या थे उम्मत को, अस्सलाह अस्सलाह वमा मलकत अईमानुकुम, नमाज की पाबंदी करो नमाज की पाबंदी करो और तुम्हारे मातहतों के साथ हुस्न सलूक बरतो। मालूम यह हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते हुए आपकी आखिरी वसीयत है, ज़रा गौर करो दुनिया में कोई बाप जा रहा हो ये वसीयत करे कि मेरे जो है मरने के बाद फ़लां कब्रिस्तान में दफन कर देना, फ़लां जो है इमाम साहब नमाज पढ़ा देना, मेरे ये पैसे है मस्जिद के अंदर लगा देना। ये अगर कोई बाप वसीयत किया है तो कोई भी औलाद बाप के खिलाफ नहीं जाती, बाप की वसीयत को पूरा करती, हाँ इसके लिए जितनी भी दुश्वारी हो बर्दाश्त कर लेती। याद रखना हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब के वो रूहानी बाप हैं जिनको खबर में चेहरे अनवर दिखाया जाएगा। ऐसे नबी के सामने हमारी हाज़िरी होने जाती है जा रही है, ऐसे वक्त में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये वसीयत कि दुनिया से जाते हुए आपने कहा सला सला लोगों नमाज की पाबंदी करो नमाज की पाबंदी करो। आज हम में से बहुत सी औरतों ने नमाज को नज़रअंदाज कर दिया, इसलिए आप हजरात से गुजारिश है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत के मुताबिक पाबंदी के साथ ख़ास तौर पर फजर की नमाज छोड़ना यह सबसे बड़ा करतूत है जो हमारे सारे नेकियों सारे अच्छे अच्छे कामों के रुकावट का ज़रिया बन रहा है। इसलिए नमाजों की पाबंदी करो, थोड़ी देर सुबह और शाम अल्लाह का जिक्र करो। हुजूर की सीरत का दूसरा अहम हिस्सा था यस्कुरुल्लाह फी अहयानिही, हुजूर हर वक्त अल्लाह को याद करते थे, कोई वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बग़ैर जिक्र के नहीं गुजरता था। कम अज़ कम सुबह शाम हम 10-10 मिनट निकालें जिसमें 5 तस्बीहात की पाबंदी करें। पहली तस्बीह कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, दूसरी तस्बीह आपकी सुवम कलिमा सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम, पूरा सुवम कलिमा 100 मरतबा पढ़ो। फिर उसके बाद तीसरी जो तस्बीह है दुरूद शरीफ की है, ये अस्तगफार की पहले अस्तगफार पढ़ें अस्तगफिरुल्लाह 100 मरतबा। फिर चौथी तस्बीह दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसल्लम। पांचवी जो तस्बीह है वो अहम है बहुत ख़ास है, वो है अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकल शुक्रु, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकल शुक्रु। शुक्र करने से अल्लाह ताला ने कई फ़ायदे ज़िक्र किए और आज उम्मत शुक्र छोड़ दी है। शुक्र करने से अल्लाह ताला का सबसे पहला वादा है लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, मैं तुम शुक्र करो तुम्हारी नेमतों में इजाफ़ा करूँ। दूसरा फ़ायदा फरमाया उमन शकर फ़इन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही, जो शुक्र करेगा उसका नफ़ा उसकी ज़ात को मिलेगा। और तीसरी बात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाई कि अगर तुम चाहते हो मुझे राज़ी करो तो शुक्र करो, व इन तशकुरु यरज़हु लकुम, शुक्र करेंगे अल्लाह तुमसे राज़ी हो जाए। चौथी चीज़ अल्लाह ने फरमाई कि तुम शुक्र नहीं करने की वजह से तकलीफ़ों में अजाब में पड़े हुए हो,
अगर शुक्र करोगे तो तुम तकलीफ़ों से निकल जाओगे। मा यफ़रुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम, अल्लाह तुमको तकलीफ़ों में डालकर क्या करेगा अगर तुम शुक्र करो। इसलिए अल्लाह का शुक्र बजा लाओ। सुबह शाम ये पांच तस्बीहात की जो बहन पाबंदी करेगी, मैं आज भी कहने को तैयार हूँ कि इंशाअल्लाह परवरदिगार उसकी हर ज़रूरत को गैब से पूरा करे। इसके लिए परेशानी का कोई मरहला नहीं है। इसलिए सीरत तैयबा के दो अहम पहलू, एक है नमाज का अहतमाम, दूसरे ज़िक्रुल्लाह। और ऐसे ही ज़िक्रुल्लाह हमें कुरान मजीद की तिलावत है, ख़ास तौर पर घरों में सूरे वाक़े की तिलावत को लाजिम कर लो। इंशाअल्लाह जो बहन मगरिब या इशा बाद सूरे वाक़िया की तिलावत करती है, कभी फ़क्र फ़ाक़िया के मसाइल नहीं आते हैं, बल्कि सूरे वाक़िया जो नौजवान बच्ची रोज़ पढ़ती है उसके शानदार अच्छे से अच्छे रिश्ते आएंगे और बेहतरीन दर्जे के उससे निकाह के असबाब अल्लाह पैदा करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है परवरदिगार आलम कहने सुनने से ज़्यादा हम सबको अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अलहमद अल्लाह रब्बिल आलम। दुरूद शरीफ पढ़ लें ख़वातीन, अब दुआ होगी। जी اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الولي الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنعم المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام الرب المقسط الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما۔ اے اللہ بڑی غفلت اور کوتاہی والی زندگی گزر رہی ہے، اے رب کریم آپ ہی حقیقی مربی ہیں، ہماری تربیت کے ساز و سامان فرما۔ اے اللہ ہمیں نیک بنا، ہماری اولاد کو نیک بنا، ہمارے گھرانے کو نیک بنا، پنج وقت نماز کا بھرپور اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنانا ہم سب کے لیے آسان فرما۔ اے اللہ بہت سے لوگ پریشان حال ہیں، ان کی وہ پریشانیوں سے نجات عطا فرما۔ بہت سی عورتیں اور مرد اپنی بچیوں کی شادیوں کے سلسلے میں پریشان ہیں، اے رب کریم غیب سے ان کے رشتوں کا انتظام فرما۔ اے اللہ ان کی مدد فرما، ان کی نصرت فرما، اسلامی رشتے نصیب فرما، سنتوں کے مطابق نکاح کرنا آسان فرما۔ اے اللہ رسومات اور خرافات سے پوری امت کی حفاظت فرما، تخوہ اور پرہیزگاری کی زندگی نصیب فرما۔ اے اللہ تیری یاد کے ساتھ زندگی گزارنا آسان فرما، غفلت اور کوتاہی لہو لعب والی زندگی سے بھرپور ہماری حفاظت فرما۔ اے رب کریم تیرے احکام کو نبی کے بتائے ہوئے ہر طریقے پر انجام دینے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اس مدرسے کو خوب ترقی نصیب فرما۔ اے اللہ طالبات کے خلوب کو
माँ बाप को, सरपरस्तों को इधर मुतवज्जे होने की तौफीक अता फरमा। खूब इस इदारे से इस्तेफादा करने की तौफीक अता फरमा। ए रब्बे करीम, जितने लोग हाजिर हैं अल्लाह, बहुत से तो वो परेशान हाल यहाँ आए हैं इस नीयत से कि कुछ न कुछ दुआओं में हमारे काम बन जाएंगे। ए रब्बे करीम, ऐसे तमाम परेशान हालों की परेशानी को दूर फरमा। बीमार हैं तो सेहत कामिला नसीब फरमा। बे औलाद हैं तो औलाद की दौलत नसीब फरमा। बे निकाह हैं तो मौला अपने करम से अच्छे ऐ अल्लाह इस्लामी निकाह के इंतज़ाम फरमा दे। ऐ रब्बे करीम, बाज मुलाजमत के सिलसिले में परेशान हाल हैं, ऐ अल्लाह उम्मत मुस्लिमा के नौजवानों के गैब से मौला उनकी ज़रूरियात उनकी हाजात की तकमील फरमा दे। ऐ रब्बे करीम, यह मदरसा इस वक्त कसम पुरसी और किराए की इमारत में चल रहा है, अपने करम से मौला ज़ाती इमारत नसीब फरमा। ऐ अल्लाह ज़ाती इमारत नसीब फरमा ताकि अल्लाह दुश्वारियों से हिफाजत हो सके। ऐ रब्बे करीम, मुअल्लिमीन मुअल्लिमा जिनके बहुत से अल्लाह ज़रूरियात हैं मकासिद हैं, उन सब के जायज़ मकासिद को अपने करम से पूरा फरमा। ऐ अल्लाह दिन रात जो है तरक्की नसीब फरमा, इस इदारे को खूब तरक्कियों से मालामाल फरमा। ऐ अल्लाह परेशानी और मुसीबतों से हिफाजत फरमा। इस वक्त मौला इस्लामी दुश्मनों की अल्लाह यलगार है, जगह जगह अल्लाह मुसलमानों को धमका रहे हैं। ऐ रब्बे करीम, 20 लाख इन मुसलमानों के सरों की बोली लगाई जा रही है। ऐ अल्लाह, ओ मकरू ओ मकर अल्लाह वल्लाह खैरुल माकिरीन, ये लोग एक चाल चलते हैं, आपकी भी एक तदबीर है मौला, आपकी तदबीर इनकी तदबीर से बढ़ी हुई है। अपने करम से पूरी उम्मत मुस्लिमा की जान की माल की आबरू की हिफाजत फरमा, मदारिस की हिफाजत फरमा, मसाजिद की हिफाजत फरमा, खानकाहों की हिफाजत फरमा। ऐ रब्बे करीम, करम का आफियत का मामला फरमा, जो कुछ मांगा गया है अपने करम से नसीब फरमा, जो मांगने से रह गया है मौला वो भी अपने करम और फजल से अता फरमा। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। आखिर में हम उस्तादुल्लाह सातिदा हज़रत मौलाना मुफ्ती साहब का बड़े दिल से शुक्रगुजार हैं कि आपने हमारी हकीर सी दावत पर लब्बैक कहते हुए अपनी तमाम तर गुनागो मसरूफियात को बालाए ताक रखते हुए हमारी दावत पर लब्बैक कहते हुए तशरीफ़ लाए और बड़ी कीमती बातें हमारे सामने रखी। हम इंशाअल्लाह हम तमाम अहद करते हैं कि आपने जो बातें कही है अब तक हम उस पर अमल नहीं कर रहे थे, इंशाअल्लाह उन तमाम बातों पर अमल करने की हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे और जो बातें सुने हैं इंशाअल्लाह उन बातों को दूसरों तक भी पहुंचाने का अहतमाम करेंगे। और जो हमारी माँ और बहनें आई हुई हैं उन तमाम के भी हम शुक्रगुजार हैं, और जो भी इस जलसे में हमारा तआवुन करे जिस हिसाब से भी तआवुन करे हम उन तमाम के शुक्रगुजार हैं। और आए हुए तमाम हमारी माँ और बहनों से दरख्वास्त है कुछ देर तशरीफ़ रखें, इंशाअल्लाह ज़ियाफ़त का इंतज़ाम है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा कि वो सोहर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है। मिलते हैं कहाँ बरकतों वाले वो निवाले, मिलते हैं कहाँ बरकतों वाले वो निवाले, कौनैन के सरदार का दस्तर ही अलग है, कौनैन के सरदार का दस्तर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है। हिजरत की है शब और बुलंदी पे है किस्मत, हिजरत की है शब और बुलंदी पे है किस्मत, सोए है अली जिस पे
पे वो बिस्तर ही अलग है, सोए हैं अली जिस पे वो बिस्तर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, सब होंगे हिसाबों में तो हम दीद में मसरूफ, सब होंगे हिसाबों में तो हम दीद में मसरूफ, अपने लिए हंगामे में शर अलग है, अपने लिए हंगामे में शर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, याकूत है नीलम है जमुर्द भी अलग, याकूत है नीलम है जमुर्द भी अलग, आखा के शिकम पर बंधा पत्थर ही अलग है, आखा के शिकम पर बंधा पत्थर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, और तेदाद हजारों की मुखालिफ में है लेकिन, तेदाद हजारों की मुखालिफ में है लेकिन, वो 313 वो 72 ही अलग है, वो 313 वो 72 ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, याकूत है नीलम है जमुर्द भी अलग, याकूत है नीलम है जमुर्द भी अलग, आखा के शिकम पर बांधा पत्थर ही अलग है, आखा के शिकम पर बांधा पत्थर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, आखा के गुलामों पे है नबियों की निगाहें, आखा के गुलामों में नबियों की निगाहें, आखा के गुलामों का मुखदर ही अलग है, आखा के गुलामों का मुखदर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, वो शोर का माहौल वो मंजर ही अलग है, वो सांप वो मकड़ी वो कबूतर ही अलग है, डालियां महकती है गुलशन मदीना की, डालियां महकती है गुलशन मदीना की, डालियां महकती है उसमें रंगने वाली सब तितलियां महकती है,
गुलशन मदीना की डालियां महकती है। और चौदह सौ बरस पहले रखे थे कदम आखा, चौदह सौ बरस पहले रखे थे कदम आखा, अब भी कोहे मारा की चोटियां महकती है, अभी कोहे मारा की महकती है, उसमें रंगने वाली सब तितलियां महकती है। आशिको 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 चलो तैबा, हम भी चल के देखेंगे, आशिको चलो तैबा, हम भी चल के देखे। अरे सुनते हैं मदीने की बदलियां महकती है, सुनते हैं मदीने की बदलियां महकती है, गुलशन मदीना की डालियां महकती है। ये कलाम मदीने पाक के पास हुआ था कि मुझ खता का रसा इंसान मदीने में रहे, मुझ खता का इंसान मदीने में रहे, मुझ खता का इंसान मदीने में रहे, बन के सरकार का मेहमान मदीने में रहे, बन के सरकार का मेहमान मदीने में रहे, मुझ खता का रसाइल सान मदीने में रहे। और यूं अदा करते हैं उशाह मोहब्बत की नमाज, यूं अदा करते हैं उशाह मोहब्बत की नमाज, सजदा काबे में हो और ध्यान मदीने में रहे, सजदा काबे में हो और ध्यान मदीने में रहे। और याद आती है मुझे अहले मदीने की वो बात, जिंदा रहना हो तो इंसान मदीने में रहे, जिंदा रहना हो तो इंसान मदीने में रहे। और उनकी शफ़क़त गम कौने भुला देती है, जितने दिल आपका मह
मदीने में रहे और दूर रह कर भी उठाता हूँ हुजूरी के मजे, दूर रह कर भी उठाता हूँ हुजूरी के मजे। मैं यहाँ और मेरी जान मदीने में रहे, मैं यहाँ मेरी जान मदीने में रहे। मुझ खता का रसल शान मदीने में रहे, बल्कि सरकार कम है मान मदीने में रहे। कि खुशबू मेरी जुबान ने लुटाना शुरू किया, खुशबू मेरी जुबान ने लुटाना शुरू किया। नाते नबी जो मैंने सुनाना शुरू किया, खुशबू मेरी जुबान ने लुटाना शुरू किया। नाते नबी जो मैंने सुनाना शुरू किया, और मुनकिर नकीर ने कहा ये कौन है बता, मुनकिर नकीर ने कहा, मुनकिर नकीर ने कहा ये कौन है बता। आशिक ने बस दरूद सुनाना शुरू किया, आशिक ने बस दरूद सुनाना शुरू किया। खुशबू मेरी जुबाने और जन्नत भी मुस्कुरा के मुझे देखने लगी, जन्नत भी मुस्कुरा के जन्नत भी मुस्कुरा के मुझे देखने लगी। जब मैंने पाँव माँ के दबाना शुरू किया, जब मैंने पाँव माँ के दबाना शुरू किया। नाते नबी जो मैंने सुनाना शुरू किया, बकरी के साथ शेर बबर खेलने लगे, बकरी के साथ शेर, बकरी के साथ शेर बबर खेलने लगे। जब बकरियां नबी ने चराना
शुरू किया जब बकरिया नबी ने चराना शुरू किया। आते नबी जो मैंने सुनाना शुरू किया। आते नबी जो मैंने सुनाना शुरू किया। बंदगी के वास्ते जिसने वसीला चुन लिया, बंदगी के वास्ते जिसने वसीला चुन लिया, बंदगी के वास्ते जिसने वसीला चुन लिया, जिसने टीवी छोड़ मस्जिद का मुसल्ला चुन लिया, जिसने टीवी छोड़ मस्जिद का मुसल्ला चुन लिया, जिसने टीवी छोड़ मस्जिद का मुसल्ला चुन लिया। बंदगी के वास्ते जिसने वसीला चुन लिया, जिसने टीवी छोड़ मस्जिद का मुसल्ला चुन लिया। और मुस्तफा की ऊँटनी ने मुस्तफा के वास्ते, मुस्तफा की ऊँटनी ने मुस्तफा के वास्ते, मुस्तफा की ऊँटनी ने मुस्तफा के वास्ते, हजरत अय्यूब अंसारी का कमरा चुन लिया, हजरत अय्यूब अंसारी का कमरा चुन लिया। बंदगी के वास्ते जिसने वसीला चुन लिया। और हारिसा बेटे की आज़ादी की खातिर आए हैं, हारिसा बेटे की आज़ादी की खातिर आए हैं, हारिसा बेटे की आज़ादी की खातिर आए हैं। जैद ने आखा के घर का आबोदाना चुन लिया, जैद ने आखा के घर का आबोदाना चुन लिया। बंदगी के वास्ते जिसने वसीला चुन लिया। और दाइयां सारे अरब की हाथ मलती रह गई, दाइयां सारे अरब की हाथ मलती रह गई, जब हलीमा ने नबी का रूए जेबा चुन लिया, जब हलीमा ने नबी का रूए जेबा चुन लिया, हलीमा ने नबी का रूए जेबा चुन लिया। बंदगी के वास्ते जिसने वसीला चुन लिया। جمال الوحيد